तो राम राम भाई सारे भाई है ना। तो भाई यह वीडियो पूरे देखियो और जो सा भाई मोटरसाइकिल ले रहा भाई वह तो पक्का वीडियो देखियो क्योंकि यह था एक बहुत बढ़िया चीज बताऊंगा भाई। तो जिस तरह अभी बाइक नहीं है तो भाई वीडियो जरूर देखियो। यदि आपकी बाइक धुआं मार दियो या इंजन का तेल घटा दियो तो आप पता दोस्तों आज ऐसा तेल बताऊंगा। अगर आप यो तेल अपनी बाइक में डलवाओगे ना तो आपकी बाइक ना तो धुआं मारेगी और ना तेल घटा ना इंजन में ना तेल घटावेगी। तो भाई कहूँगा एक बार बजरंग कैमरा मैन तो दिखाइए भाई एक बार इसने तो भाई गलत लाइन का इंजन ऑयल है आप ध्यान से देख लियो इसने। और दोस्तों कैस्ट्रोल तभी बढ़िया तेल लाइयो ठीक है। तो ये बाइक का तेल दिखाइए भाई एक बार इसमें आगे उड़ा ना तेल कितना लिख रहा है इसमें तो बाइक में था। तो देख लो भाई नीचे से करके तो यो तेल लिख रहा भाई इसमें था बस देख लो आप कम से कम आधा लीटर तक भी कम तेल है भाई यो। और करिए भाई पुराना तो पापा दोस्तों इसके अंदर ये तेल डाल लेंगे। और इस तेल में ना दोस्तों बाइक आप 500 से 1000 किलोमीटर ज़्यादा भी चला सकते हो ठीक है। तो लेके आता हूँ मैं इसको और डालते हैं हम। तो मैं प्लास ले आता हूँ। तो आ जाओ भाई ले आओ भाई कल लगे भाई देखिए हम मथा में तेल का डब्बा। तो भाई खोल लियो इसने। तो भाई दोस्तों कैस्ट्रोल तभी बढ़िया तेल लगे ठीक है ना। चल रहा है तो इसमें तो मैं आपके कट कर दूंगा। तो भाई लोगों को इसका मैं अपना यू पेचकस के जरिए खोलना पड़ेगा दोस्तों। यार तो भाई ये देखो ये खुल चुका है। तो इसको निकालता हूँ मैं अभी बाहर। पहला था ना एक बारी भाई तेल भी दिखाया जो इसका तो दिखाई ये बजरंग एक बारी हम नहीं कर रखा चीज। तो शायद आपने अंधेरा में नहीं दिख रहे हो तो वो भाई बहुत बढ़िया तेल आयो ठीक है। दिखा ना भाई उड़ा ना। तो भाई लेने के बाद ना तो ये बाइक धुआं मारेगी। और अगर थारी भी बाइक में इस तरह की समस्या आ रही नहीं है तो भाई यो कलफ लाइन का तेल डलवा लियो बड़ा महंगा को नहीं है। तो कैस्ट्रोल तभी बढ़िया तेल है भाई यो ठीक है ना। तो इला भाई यो डाल दिया और ये भी इसमें बाइक अब 500 से 1000 किलोमीटर दोस्तों फालतू भी चला सकते हैं बाइक। तो कोई दिक्कत नहीं होगी इसके अंदर। तो इला भाई अपन ने यो डाल दिया और स्टार्ट करके भी दिखाऊंगा भाई मैं था ना। तेल डाल दूँ पहला मैं। तो भाई तेल डाल दिया अपना करिए इसकी सर्विस है। तो भाई कस्टमर तंग हो रहा था कहता भाई तेल घटा हुआ बाइक है तो आप तेल ही लिया है गलत लाइन का। तो भाई तो भाई ये लता था एक बार इसकी आवाज़ और दिखा दूँ दोस्तों। तो देखो तेल अपन डाल दिया भाई। तो आप आवाज़ देख लो इंजन की। तो भाई आवाज़ भी एकदम से बिल्कुल बढ़िया बनी है ठीक है।